हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रभु। सैमसंग ने रिसेंटली नया फ़ोन लॉन्च किया है, सैमसंग गैलेक्सी M31 मेगा मॉन्स्टर। ये फ़ोन के अंदर 6000 मिली एम्पियर बैटरी और 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा दिया हुआ है। आइए अब करते हैं इसका अनबॉक्सिंग, देखते हैं फीचर्स। और ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मिलते रहे सबसे पहले नए फ़ोन के अपडेट्स, और देखते रहिए। दोस्तों, ये है सैमसंग गैलेक्सी M31 का बॉक्स और ये वाला जो वेरिएंट है 64 GB स्पेस ब्लैक, यहाँ पे लिखा हुआ सैमसंग गैलेक्सी M31। चलिए अब करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। बॉक्स हो गया ओपन। ये रहा सैमसंग गैलेक्सी M31 फ़ोन बहुत ही प्यारा है। लुक्स वाइज देखेंगे तो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का लुक्स दिया हुआ है। देखते हैं इसके बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है। यहाँ पे सिम इंजेक्टर पिन दिया हुआ है और यहाँ पे इसका कुछ कैटलॉग से क्विक स्टार्ट गाइड। और अब देखते हैं फ़ोन के अंदर बॉक्स में मिलता है आपको 15 वोल्ट का चार्जर और ये है टाइप सी USB पिन। चलिए अब फ़ोन को देखते हैं, फ़ोन के फीचर्स देखते हैं। निकालते हैं इसका प्लास्टिक। स्पेस ब्लैक कलर है, बहुत ही प्यारा कलर है। इसमें बैक साइड में देखते हो तो क्वाड कैमरा मिलता है और यहाँ पे फिंगरप्रिंट है। राइट साइड में है वॉल्यूम प्लस माइनस, यहाँ पे ऑन ऑफ की, यहाँ पे इसका स्पीकर, टाइप सी चार्जिंग पिन, हेडफोन जैक, ये माइक दिया हुआ है और यहाँ पे है सिम कार्ड का स्लॉट दिया हुआ है, 2 सिम प्लस एक मेमोरी कार्ड के लिए। अब फ़ोन को करते हैं स्टार्ट, देखते हैं इसके अंदर के फीचर्स। सैमसंग गैलेक्सी M31 पावर्ड बाय एंड्रॉयड। दोस्तों, इसका अभी डिस्प्ले की बात करते हैं तो ये फ़ोन के अंदर 6.4 इंच का सुपर एमोलेड फुल HD प्लस इन्फिनिटी U डिस्प्ले दिया हुआ है, जो है गोरिल्ला ग्लास 3 के साथ। डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही बेटर है, एकदम पावरफुल दिया हुआ है। सुपर एमोलेड, आपको पता ही है सुपर एमोलेड बहुत ही बेटर क्वालिटी देता है। जी हाँ दोस्तों, अब देखते हैं इसका कैमरा। इसका बैक साइड में क्वाड कैमरा दिया हुआ है। जो फर्स्ट कैमरा दिया हुआ है 5 मेगापिक्सल डेप्थ कैमरा, सेकंड दिया हुआ जो 64 मेगापिक्सल मेन कैमरा, थर्ड वाला कैमरा दिया हुआ है 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और फोर्थ वाला दिया हुआ है 5 मेगापिक्सल माइक्रो कैमरा। और यह है ये है फ्लैश लाइट, यहाँ पे लिखा हुआ है 64 मेगापिक्सल कैमरा। चलिए अब करते हैं कैमरे को ओपन, देखते हैं इसके अंदर के फीचर्स। ये हो गया कैमरा स्टार्ट। यहाँ पे ये नॉर्मल मोड था, ये अल्ट्रा वाइड एंगल मोड दिया हुआ है। यहाँ पे लाइव फोकस, यहाँ पे वीडियो का मोड दिया हुआ है। मोर में जाके देखते हैं तो यहाँ पे अलग अलग बहुत सारे प्रो कैमरा, पैनोरामा, माइक्रो कैमरा, फूड, नाइट, सुपर स्लो मोशन, हाइपर लैप्स के साथ बहुत सारे मोड्स दिए हुए हैं। यहाँ पे इसका कैमरा का देखते हैं तो यहाँ पे 64 मेगापिक्सल कैमरा का आपको मिलता है डायरेक्टली। और भी सेल्फी कैमरा की बात करते हैं तो फ्रंट कैमरा इसका 32 मेगापिक्सल कैमरा दिया हुआ है, जो 4K वीडियो रिकॉर्डिंग ये फ़ोन के अंदर है। फ्रंट में भी स्लो मोशन होएगा AR डूडल, AR इमोजी के साथ। दोस्तों, इसकी बैटरी की बात करते हैं तो ये फ़ोन के अंदर 6000 मिली एम्पियर बैटरी और 15 वोल्ट का टाइप सी फास्ट चार्जर दिया हुआ है। 6000 मिली एम्पियर बैटरी मतलब बहुत ही बेहतर होता है। 6000 मिली एम्पियर बहुत ही अच्छा है। यहाँ पे अंदर जाके देखते हैं तो इसके अंदर डिवाइस केयर में आपको मिलता है 64 GB स्टोरेज, 6 GB रैम और बैटरी का यहाँ पे देखेंगे तो 6000 मिली एम्पियर बैटरी दिया हुआ है। ये फ़ोन के अंदर बैक साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया हुआ है और ये फ़ोन के अंदर टोटल 2 कलर है, ओशन ब्लू और स्पेस ब्लैक। ये फ़ोन के अंदर फास्ट फेस लॉक भी दिया हुआ है। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं तो ये फ़ोन के अंदर एंड्रॉयड 10 और सैमसंग का One UI 2.0 और एंड्रॉयड 10 वर्जन के साथ मिलता है। लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉयड 10 बहुत ही लेटेस्ट वर्जन दिया हुआ है। दोस्तों, ये फ़ोन का भी देखते हैं। प्रोसेसर की बात करते हैं तो इसके अंदर पावरफुल सैमसंग का Exynos 9611 का प्रोसेसर दिया हुआ है। CPU इसमें 2.3 GHz क्वाड कोर और 1.7 GHz क्वाड कोर दिया हुआ है। ये फ़ोन के अंदर 6 GB रैम, 64 GB और 128 GB का 2 वेरिएंट का फ़ोन दिया हुआ है।
और इसके अंदर 512 GB तक आप 512 GB तक आप मेमोरी एक्सपांड भी कर सकते हो। ये फ़ोन का लॉन्चिंग प्राइसिंग है 15,999 में 64 GB और 16,999 में 128 GB। दोस्तों कैसा लगा ये फ़ोन? हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मिलते रहे सबसे पहले नए फ़ोन के अपडेट्स।